इसका मतलब मेरे लग चुके हैं पूरी तरह से। Alright guys, welcome back to the channel and today is Friday 5th June और टाइम हो रहा है 10:18। यूजुअली इस टाइम पे मैं ऑफिस जाता हूँ, लेकिन आज मैं कहीं और जा रहा हूँ। कहीं और से मतलब मैं मेरी बाइक को लेके सर्विस सेंटर जा रहा हूँ। मैंने इंटरनेट पे बहुत पढ़ा है, यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियोस देखे हैं कि जो बाइक है मेरी पल्सर RS 200, उसमें कुछ टाइम के बाद जो हैंडल है उस सेक्शन में एक टैप इट साउंड आता है। तो जब भी मैं ब्रेक मारता हूँ तो ऐसे कट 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 करके एक साउंड आता है, तो वो बहुत ज़्यादा मुझे इरिटेट कर रहा है और इट्स स्टॉपिंग मी फ्रॉम गोइंग ऑन राइड्स। मुझे किसी राइड पे जाने का मन नहीं कर रहा है जस्ट बिकॉज ऑफ वहाँ से कुछ साउंड आ रहा है। वो एक इशू हो गया। और ब्रेक जो मेरा फ्रंट ब्रेक है जिसमें ABS है, उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। और थर्ड प्रॉब्लम ये है कि मेरे बाइक का मिरर, राइट साइड का मिरर टूट चुका है, तो उसे रिप्लेस कराना है। तो मैं मेरी बाइक सर्विस सेंटर में दे दूंगा, फिर वहां से ऑफिस जाऊंगा एंड देन ऑफिस का काम खत्म होने के बाद आई गो एंड कलेक्ट माय बाइक। वैसे बाय द वे मैंने मेरा वार्डरोब कुछ हद तक अच्छे से कर दिया है, बस ये सेक्शन थोड़ा ख़राब है अभी भी। हाँ, देखो कितने सारे चप्पल जूते हैं हमारे रूम में। वैसे दिस इज़ माइन, ये मेरा है, उसके नीचे वाला मेरा है, इसके अंदर वाला मेरा है, ये वाला मेरा है, और एक जिम के शूज़ है वो अंदर बैग में है। हाँ, ये देखो, अगर आप बाइक चलाते हो तो आपको ये दिक्कत पता होगी कि ये दिक्कत क्या है। कमेंट में बताओ मुझे, क्या आपको भी ये दिक्कत होती है? ये कुछ ऐसा वेदर है यहाँ पे, बस हवाएं चल रही है, बारिश नहीं हो रही है बेंगलोर में, यहाँ पे मतलब बेंगलोर में। और मुंबई की हालत तो आपको पता ही होगी क्या हो रखी है। चलो एनीवे, तो मैं कुछ साउंड की बात कर रहा था, पता नहीं आपको आ रहा है कि नहीं, लेकिन मुझे वो आवाज़ भी आ रही है और मैं महसूस भी कर सकता हूँ कि यहाँ पे खट खट कुछ तो इस सेक्शन में हो रहा है। दैट आई नीड टू फिक्स। मैंने एक बार बेंगलोर में सर्विसिंग कराई है, उसका वीडियो शायद अभी तक मैं अपलोड नहीं किया हूँ, उसका भी वीडियो अपलोड करना है। कि अभी वापस से मैं रास्ता पता नहीं मुझे याद रहेगा कि नहीं, वो देखते अभी मैं अच्छे से पहुँच पाऊँगा कि नहीं, यहाँ पे गूगल का सहारा लेना पड़े। तो लेफ्ट साइड वाला रास्ता मेरे ऑफिस जाता है, मुझे जाना है स्ट्रेट। ये हुई ना बात, अब असली दिक्कत चालू हुई कि और इस ट्रैफिक से बहुत परेशान हूँ मैं। बेंगलोर में और कुछ नहीं है जो मुझे इससे ज़्यादा इरिटेट करता होगा। और ये रिक्शा वाले, हाँ, ये भी है उस लेवल के जो इरिटेट करते हैं, जिनको जहाँ से साइकिल भी नहीं जा सकती वहाँ पे से घुसना होता है। जागा दिया, जाऊ दिया हमारा बाबा। यहाँ से तो बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। ऑफिस पहुँचूँगा कि नहीं आज मुझे बॉस से पढ़ने वाली है। अरे फोर व्हीलर वाले काका, जाऊ दिया। आई होप मैं सही रास्ते से जा रहा हूँ। अगर ये रास्ता गलत हो गया तो मेरे बहुत बुरी तरह से लग जाएंगे, बहुत बुरी तरह से। वैसे ये जो लेफ़्ट साइड में है ना महल, एक्चुअली ये महल नहीं है, इट्स अ हॉस्पिटल। अमेजिंग ना। और ये हॉस्पिटल देख के मुझे एक चीज़ रियलाइज़ हुई है कि मैं गलत जगह जा रहा हूँ। आई नीड टू टेक यू टर्न, और यू टर्न के साइड बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। इसका मतलब मेरे लग चुके हैं पूरी तरह से। और जैसे तैसे करके फाइनली मैं सर्विस सेंटर पहुंच गया। रिमेंबर सर्विस, हाँ
I have some problems with the bike. Like this I want to replace. I have a major issue in this thing, handle section when I brake. No, so it gives me a sound, tuck, the tap it sound. And also the front brake is not working properly. One set bearing you want to replace one. After that the problem will go away, for sure. 6 hours later. Steering bearing, Okay, then disc pad. okay, इसका अंदर आता दो पैड तो क्या Okay. होता ना डिस्क ब्रेक का पैड आगे फुल और नोट हो गया था okay, तो मैं और एक 50-15 किलोमीटर चल गया तो प्लेट खराब हो जाता okay. मेटल हो गया था उसलिए क्या होता ब्रेक मारने से तुमको उतना ब्रेक नहीं पकड़ रहा वो उसका बाद में स्टेयरिंग बेरिंग स्टेयरिंग का बेरिंग, कितना बेरिंग रहता है उसके अंदर? बेरिंग कप को आता है कप का बाद में उसका अंदर बॉल्स ओके, नीचे दो ऊपर दो ओके. तो बेरिंग का कितना हुआ? मिरर 432 रुपीज़ ओके. स्टेयरिंग बेरिंग 406 डिस्क पैड 212 रुपीज़ ओके, टोटल पार्ट्स आके 1050 रुपीज़ ओके. दिस इज लेबर चार्ज क्या क्या फिटिंग किया 4 कोरल 159 किसका? फोर्क सभी निकल के इन करने का सभी फिटिंग चार्ज अराउंड 600 रुपीज़ होता ओके. 600 बाद में डिस्क पैड और बैक पैड सभी रिमूव करके रिफिट करने का Okay. चार्जेस कितना है? उसका होता उसका 500 600 उसका 170 रुपीज़ तक होता है उसका बाद में टैक्स भी पड़ता है उसका कुछ ऐसा आज है बहुत लंबा डिस्कशन हुआ, लंबा मतलब कुछ 15-20 मिनट्स का डिस्कशन हुआ उन लोगों के साथ. और हैंडल का इशू था. इट सीम्स लाइक इट्स गॉन अवे, इट्स कम्प्लीटली गॉन फॉर नाउ, बट पता नहीं, आई एम नॉट श्योर कि ये परमानेंटली गया हुआ है या फिर आई डोंट नो. सो अराउंड 2000 रुपये का मुझे खर्चा आया. एक डिस्क पैड चेंज किया, मिरर चेंज किया और जो भी कॉन्सेप्ट बेयरिंग्स होती है हैंडल सेक्शन में वो चेंज कराई. उसका लेबर कॉस्ट एंड ऑल मिला के मेरा कुछ 2000 रुपीज़ तक खर्चा हुआ. मैं आपको भी यही सजेस्ट करूँगा कि अगर ऐसे कुछ इश्यूज़ आपके बाइक में आते हैं तो सिर्फ और सिर्फ सर्विस सेंटर में जाके उनको सॉल्व कराएं. सर्विस सेंटर में अगर प्रॉब्लम 100% सॉल्व नहीं होती है तो आप वापस से जाके प्रॉब्लम सॉल्व करा सकते हो, ये ऑप्शन अवेलेबल होता है. सो लास्ट ब्लॉग में मैंने बाइक का इंजन ऑयल चेंज कराया था, मैंने अपने बाइक का चेन स्प्रॉकेट भी चेंज कराया है. तो इन सब का टोटल जितना भी खर्चा हुआ इसके रिलेटेड मैं एक अलग से ब्लॉग बनाने वाला हूँ. एंड इजे आउट.